हेलो दर्शक दोस्तों, स्वागत है आपका मेरी चैनल हेल्थ टिप्स हिंदी में। भगवान सभी दर्शकों को खुश रखे। दोस्तों, आज के इस वीडियो में जो व्यक्ति बार बार सीखता है, इसलिए सीख रोकने के लिए मैं एक देसी और घरेलू उपाय के बारे में बताना चाहता हूँ। खांसी की प्रकृति बढ़ने पर भी अक्सर छींक आती है। सर्दी होने पर भी आपको अक्सर छींक आती है, या सुबह से लोगों को धूल के कण से एक प्रकार की एलर्जी होती है, जो नाक में जाने से भी छींक आती है। और बहुत से लोग सुबह उठ कर के देर तक बार बार सीखते हैं। जैसे जैसे दिन बढ़ता चढ़ता है, वैसे सीख कम हो जाती है। तो दोस्तों, अगर आपको सर्दी या एलर्जी की वजह से छींक आ रही है, तो आज मैं आपको एक घरेलू उपाय बताऊंगा, जो आपको जल्दी छींकने से रोकने में मदद करेगा। तो आइए, आज मैं आपको एक घरेलू उपाय के बारे में बताता हूँ। दोस्तों, अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और बगल का बेल आइकन नोटिफिकेशन ऑन कर दीजिए, क्योंकि ऐसे हेल्थ टिप्स वीडियो मैं डेली अपलोड करता रहता हूँ। सबसे पहले एक कटोरे गाय का दही ले और 5 पीस काली मिर्च का पाउडर बनाकर दही में मिला दीजिए। इसमें 1 चम्मच देसी शहद मिलाए। इन तीनों चीज़ों को अच्छी तरह मिला ले। इस दही को आपको सुबह नाश्ते के बाद लेना है। अब आपको रात को सोते समय 1 गिलास पानी लेना है। आपको बस इतना करना है कि इस पानी में 1 नींबू का रस मिलाए और रात को सोने से पहले इसे पी ले। अगर आप सुबह और शाम इन दोनों चीज़ों का सेवन करेंगे और आप बार बार सीखते हैं, तो यह जल्दी ठीक हो जाता है। साथ ही सर्दी खांसी भी जल्दी ठीक हो जाती है। जिस किसी को भी सर्दी जुखाम या नाक बढ़ रहा है, उसके सीखने की संभावना ज़्यादा रहती है। नींबू पीने से फेफड़ों में जमा कफ से भी छुटकारा मिलता है। इसके अलावा नींबू में मौजूद विटामिन सी गर्म पानी में मिलाकर नींबू का रस पीने से शरीर को मजबूती मिलती है। बार बार सर्दी, जुकाम या बार बार छींक आने वाली सारी समस्या जल्दी ही दूर हो जाएगी। दोस्तों, आज के मेरे इस वीडियो में बस इतना ही। अगर आपको यह वीडियो पसंद है तो दोस्तों, वीडियो को लाइक ज़रूर करें और वीडियो को शेयर भी कर दीजिए। तो चलो दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए धन्यवाद।